Hello, good morning, students. Students, today we will read poem number 4, The Lake Isle of Innisfree. द लेक आइसल ऑफ इनिसफ्री ये विलियम बटलर यीट्स W.B. यीट्स के द्वारा लिखी गई पोएम है, जहाँ पर कवि एक लड़के के रूप में बचपन में उसने काफ़ी समय बिताया और जो बड़ा ही इनिसफ्री अपने आप में एक बड़ा शांत और स्थिर सी जगह है और जो पोइट को बड़ी अच्छी लगी, तो उसके बारे में अभी ये पोएम कवि ने लिखी। तो देखिए क्या कहता है। This well-known poem explores the poet's longing for the peace and tranquility of Innisfree, a place where he spent a lot of time as a boy. This poem is a lyric. कहता है कि दिस वेल नॉन पोएम, यह जानी मानी कविता, एक्सप्लोर्स द पोइट्स लॉन्गिंग, एक्सप्लोर्स मतलब पता लगाती है, ढूंढती है, द पोइट्स लॉन्गिंग कवि की इच्छाओं को, फॉर पीस एंड ट्रैंक्विलिटी ऑफ इनिसफ्री, इनिसफ्री की शांति और स्थिरता के लिए। यह कविता इनिसफ्री की शांति और स्थिरता की तेरह इच्छा का पता लगाती है। आ प्लेस, और इनिसफ्री एक वो स्थान है, वेयर ही स्पेंट, जहाँ पर कवि ने व्यतीत किया, लॉट ऑफ टाइम एज अ बॉय, बचपन का एक लड़के के रूप में काफ़ी समय वहाँ पर व्यतीत किया। दिस पोएम इज अ लिरिक, और यह कविता एक गीत है। कहता है कि आई विल राइज एंड गो नाउ एंड गो टू इनिसफ्री and a small cabin built there of clay and wattles amid 9 beans rods. Will I have a hive for the honey bee, and I live alone in the beloved glades. कहता है कि I will rise and go now, अब मैं उठूँगा, and go now, और आगे जाऊँगा। कहता है कि अब मैं उठूँगा और जाऊँगा, एंड गो टू इनिसफ्री, और इनिसफ्री यानी वहाँ जाऊँगा। अब मैं उठूँगा और इनिसफ्री के लिए जाऊँगा। एंड अ स्मॉल कैबिन बिल्ड देयर, और वहाँ पर एक छोटा सा कैबिन या छोटा सा एक स्थान, कैबिन कमरा बनाऊँगा, ऑफ क्ले मिट्टी का, एंड वेटल्स, कहता है कि और वह मिट्टी और कुछ वेटल्स होता है, कुछ टेढ़ी मेढ़ी सरकंडे या लकड़ियाँ, ठीक है, वह टेढ़ी मेढ़ी लकड़ी या सरकंडों और क्ले मिट्टी, गारा, कीचड़ इत्यादि से मिला के वह एक छोटा सा कैबिन बनाएगा, एक झोंपड़नुमा। 9 बीन रोज, और कहता है कि उस 9 बीन रोज, और 9 बीन सेम की बेल, रोज लगाऊंगा, विल आई हैव देयर, वहाँ पर सेम की 9 बेल वहाँ पर लाइन में मैं लगाऊंगा। अ हाइव फॉर द हनी बी, और वहाँ मधुमक्खियों के लिए एक छत्ता होगा। एंड आई लिव अलोन इन द beloved glades, और वहाँ मधुमक्खियों की आवाज़ में गूंजते हुए मैदान में मैं अकेला ही रहूँगा। आई लिव, मैं रहूँगा, एलोन अकेला, इनमें द beloved glade, मधुमक्खियों की खुशी खुशी की जो ऊंची आवाज़ है उसमें। कहता है कि मैं अब उठता हूँ और मैं अब इनिसफ्री के लिए जाऊँगा, और कहता है कि वहाँ पर मैं टेढ़े मेढ़े सरकंडे, लकड़ी और गारा, कीचड़ या मिट्टी इत्यादि को लेकर एक छोटा सा कैबिन या झोपड़नुमा बनाऊंगा, और वहाँ पर 9 में सेम की बेल लाइनों में लगाऊंगा, और वहाँ पर मधुमक्खियों के लिए एक छत्ता होगा, ठीक है, और उस स्थान पर मैं अकेला ही रहूँगा जहाँ पर मधुमक्खियाँ खुशी खुशी में तेज आवाज़ में गूंजती हैं। एंड आई शैल हैव सम पीस देयर, फॉर पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो,
dropping from the veils of the morning to where the cricket sings. कहता है कि एंड और आई शैल हैव सम पीस देयर, वहाँ पर मेरे लिए कुछ शांति होगी या मुझे शांति प्राप्त होगी. फॉर पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो, क्योंकि धीरे धीरे वहाँ पर शांति आती है. फॉर क्योंकि पीस शांति कम्स आती है, ड्रॉपिंग स्लो बहुत धीरे धीरे, क्योंकि शांति धीरे धीरे आती है. ड्रॉपिंग गिरती है, फ्रॉम से द वेल होता है घूंघट, ऑफ द मॉर्निंग सुबह का, टू वेयर जहाँ पर द क्रिकेट सिंग्स छोटे छोटे झिंगूर या क्रिकेट या एक जो चिड़िया है वो गाती है. कहता है कि और वहाँ पर मेरे लिए शांति होगी, और जो शांति सुबह की पर्दे या घूंघट में से धीरे धीरे गिरेगी, जहाँ पर क्रिकेट नाम की चिड़िया गाना गाती है. देयर मिडनाइट्स ऑल आ ग्लेमर, और वहाँ की आधी रात मतलब चमचमाने वाली होगी. एंड नून आ पर्पल ग्लो, और एक तेज बैंगनी रंग का आकाश होगा. एंड इवनिंग्स फुल ऑफ लिनेट्स विंग्स, और सायंकाल के समय छोटी जो गाना गाने वाली जो चिड़िया है वो छोटे पंखों वाली वो होगी. ठीक है. अब कहता है कि और वहाँ की जो मध्य रात्रि होगी, आधी रात होगी, वो एक तेज प्रकाश के साथ चकाचौंध करने वाली, ग्लीमर होता है मतलब प्रकाश, रोशनी. तो कहता है कि और वो जो देयर मिडनाइट्स ओला ग्लीमर, वहाँ की जो आधी रात होगी वो हल्की रोशनी वाली होगी. और कहता है कि उसके बाद एंड नून आ पर्पल ग्लो, और दोपहर वहाँ पर मतलब बैंगनी रंग का होगा आकाश जो है वो. एंड इवनिंग्स फुल ऑफ लिनेट्स विंग्स, और सायंकाल जो है वो मतलब लिनेट जो छोटी गाना गाने वाली जो चिड़िया है उसके पंखों से पूर्ण होगी. आई विल राइज एंड गो नाउ, अब मैं उठता हूँ और जाता हूँ. फॉर ऑलवेज नाइट एंड डे, क्योंकि दिन रात. आई हियर द लेक वाटर लैपिंग, मैं वहाँ पर मतलब झील के गिरते हुए मंद मंद पानी को सुनता हूँ. एंड विद लो साउंड्स बाय द शोर, जो तट के ऊपर धीमा धीमा गिरता है. और कहता है कि मैं वहाँ पर मतलब अब मैं उठता हूँ और आगे की तरफ जाता हूँ वहाँ, क्योंकि वहाँ दिन रात एक छोटे से झील में पानी मतलब गिरते हुए धीमे धीमे आवाज़ में, किनारे पर जो पानी गिरता है वो धीमे धीमे आवाज़ में वो लगातार मतलब आती रहती है वो आवाज़. वाइल आई स्टैंड ऑन द रोड वे, जबकि मैं चौड़ी सी सड़क, और ऑन द पेवमेंट ग्रे, या फिर पेवमेंट मतलब पगडंडी, ग्रे भूरे रंग की, या फिर उस भूरे रंग की पगडंडी पर खड़ा होता हूँ. आई हियर इट इन द डीप हार्ट स्कोर, और मैं इसको अपने गहन अंतर हृदय से सुनता हूँ. ठीक है. और जब मैं वहाँ खड़ा होता हूँ सड़क पे या फिर उस भूरे रंग की पगडंडी पे, तो उस गिरते हुए पानी की आवाज़ को अपने गहन भाव से सुनता हूँ. ठीक है स्टूडेंट्स. So in this way we have completed the poem. Read it very carefully. Thanks.